नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे इस टेक्निकल फंडा के YouTube चैनल बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर हमें इंग्लिश टाइपिंग की अगर आवश्यकता हो तो उसके लिए हमें कई सारे ऐप्स फ्री में मिल जाते हैं और हम टाइपिंग आसानी से अपनी स्पीड को बढ़ा लेते हैं, टाइपिंग स्पीड को। पर अगर हिंदी की बात आती है तो हमें MS ऑफिस में ही टाइपिंग करके अपना काम चलाना पड़ता है। तो दोस्तों, उससे हमारी टाइपिंग ज़्यादा इंक्रीज नहीं कर पाती है और हमें एग्ज़ाम वगैरह में टाइपिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो हम आपके लिए एक ऐसा तरीका ढूंढ के लाए हैं जो कि आप फ्री में आसानी से टाइपिंग कर सकते हैं। दोस्तों, इसी वीडियो को आप अच्छे से देखें और अंत तक देखें और पसंद आने पर इसे लाइक करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूं टाइपिंग की। तो हम बिना किसी एप्लीकेशन से भी टाइपिंग कर सकते हैं। उसके लिए हमें गूगल में सर्च करना है ऑनलाइन टाइपिंग हिंदी टाइपिंग टेस्ट। ऑनलाइन हिंदी टाइपिंग टेस्ट जब हम सर्च करते हैं तो ये हमारा ओपन होता है। ये फर्स्ट नंबर पे हिंदी टाइपिंग टेस्ट, ऑनलाइन हिंदी टाइपिंग टेस्ट खुला है, तो इसको हमें ओपन करना है। ओपन कर ले रहे हैं। ओपन करने के बाद हम यहाँ पे देखते हैं, ये हमारा देख रहे हैं, ये टूल बार ऊपर जो दिख रहा है, इसमें टाइपिंग टेस्ट वाला जो है इसमें दिया है कि किस हिंदी टाइपिंग में करना चाहता है। यहाँ यूनिकोड मंगल और या कृति देव ये सब है। तो मान लीजिए हमें जैसे यूनिकोड मंगल हिंदी टाइपिंग टेस्ट करना है तो हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे। और दोस्तों, इसमें ओपन करने के बाद हमें अपना नाम इंटर करना होगा। कोई भी नाम इंटर कर लेते हैं, जैसे आयुष इंटर करने के बाद कितने मिनट हमें टाइपिंग करना है वो यहाँ पे 1 मिनट, 2 मिनट, 4 मिनट, 10 मिनट, चाहे जो भी अपना फिलअप कर देंगे। और यहाँ पे पैसेज कितने शब्द का हो, मान लीजिए मिनिमम 200 शब्द है तो हमने 200 शब्द लिया और टाइपिंग स्टार्ट करते हैं यहाँ से। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा टाइपिंग ओपन है। अब हम इसे जो हमारा पैसेज लिख के आया है हम उसे अपने यहाँ पे टाइपिंग हियर जो दिख रहा है वहां पे टाइपिंग करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको स्टार्ट करने के लिए दोस्तों आप टाइप करिए और ये देखिए टाइप हमने स्टार्ट किया। जो भी टाइपिंग है आप टाइप करिए, ठीक है। ये आपकी जो भी स्पीड रहेगी अंत में ये टाइम खत्म होने पे बता देगा। तो हम वीडियो को पॉज कर देते हैं और अंत में रिजल्ट दिखाते हैं आपको। ये दोस्तों, ये देखिए, ये आपका ग्रास स्पीड पर मिनट दिखा रहा है, नेट स्पीड, एरर सब लेके नेट स्पीड दिखाता है। ये आपका रिजल्ट दिखा देगा और इससे आपको अपने टाइपिंग की स्पीड कितनी है सब पता चल जाएगा और कौन सा वर्ड कैसे लिखा जाता है, कैसे गलत हो रहा है, ये सारे जो दिख रहे हैं यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमें बताएं कि आपको और कैसी परेशानी होती है हिंदी टाइपिंग से रिलेटेड, और हम जरूर आपका सहायता करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए हमें धन्यवाद।